नरसिंहनाथ पहाड़ मानकर भितरे एंता मस्त वाटरफॉल टे अच्छी बोलिकर तो मुई भाभी एखा नाई थाई समकु जुहार मुई होचे सीमा। तो आज आम फैमिली बाहरी पड़ू नरसिंहनाथ आउ हरिशंकर ट्रिप रे आउ याडे जे लाठोर फेमस मंदिर तक तो पहुँची भी गनु आउ इन टिके ब्रेक नहीं कि आम फिर बाहरी पड़सु नरसिंहनाथ जीवार लगी मस्त सुंदर सुंदर गाँ मानकर मजा नहीं नहीं आम तो याडे पहुँची भी जाएसु। बैशाख मेला एवं सरीचे बेले मुई भाभी नाई थी कि एते भीड़ हेबे बोली गाड़ी रू उतरी कि आम डायरेक्ट पहला पले जाएसु मंदिर दर्शन कर आर्किटेक्चर मूर्ति आउ नेचर देखी कर तो पूरा अलग एखा मजा लगी जाऊला। बाहर जिते सुंदर थिला मंदिर भितर तो आउ सेते सुंदर और मस्त लगुला। आम समस्ते दर्शन कला पले जाएसु पहाड़ चढ़ी आउ फिर आम जानवा के पाएसु जे इनु 3 किलोमीटर अच्छे गोटे कपिलधारा बोलिकर वाटरफॉल टे एते पहाड़ डेगला परे एते ऊपर के आसला परे आमे फाइनली पहुंची जाएसु वाटरफॉल के। वाटरफॉल एते सुंदर देखा आउ इनर पानी एते ठंडा हो एते मस्त लागुला कि जे भी थरे गले तो आसबा के तार मन एखा नाई करे आसलो न जे मते कमेंट जरूर बताबा आ नाई जवार बेले थरे जाइको श्योर विजिट करो। भेट हमा पार्ट 2 रे आज लगे कि ना बाय बाय।